हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप सभी को स्टोरी सुनाने जा रहे हैं। सो स्टार्ट करते हैं। आज मेरे बेटे की दूसरी शादी थी। उसके पहले शादी का क्या हुआ मैं उसे भूल जाना चाहती थी, क्योंकि वह बड़ी ही अजीब घटना थी। लेकिन आज उसकी शादी थी। मुझे यकीन था कि वह मेरे बेटे का ख्याल ज़रूर रखेगी, क्योंकि मेरा बेटा अच्छा और बहुत ही सुंदर था। साथ ही साथ वो बहुत कमा भी रहा था। वह इस परिवार का एकमात्र वारिस था। सभी उससे बहुत प्यार करते थे। किसी को भी यह बात अजीब नहीं लग रही थी कि उसकी दूसरी शादी इतनी जल्दी हो रही है। पर मेरा दिल धड़क रहा था। रात जैसे जैसे नज़दीक आ रही थी, मेरा दिल भी उतना ही तेज़ी से धड़क रहा था और मैं चिंतित हो रही थी। मेरी बेटी को भी इस बात का पता था और वह भी मेरी तरह चिंतित थी। वह बोली कि अगर आज भी ऐसा ही हुआ तो फिर क्या होगा। मैंने कहा, अपने मुंह से कुछ अच्छा निकालो, मैं पहले से ही चिंतित हूँ। अब तो सभी मेहमान भी आ गए हैं। पिछली बार देश में एक महामारी के कारण इतने लोगों को आमंत्रित नहीं कर सकी थी, लेकिन इस शादी में सभी रिश्तेदार बहुत उत्साह के साथ आए थे। इसलिए पिछली शादी के बारे में लोग ज़्यादा नहीं जानते थे और यह भी नहीं जानते थे कि ऐसा क्या हुआ कि फिर से शादी करनी पड़ रही है। मेरा बेटा भी खुश था। कोई समस्या नहीं थी, क्योंकि उसकी यह पत्नी पहली पत्नी से कहीं ज़्यादा खूबसूरत थी और उम्र में भी छोटी थी, तो उसे तो खुश होना ही चाहिए था। सर्दी का मौसम था। ज़्यादातर मेहमान घर में ठहरे हुए थे। समारोह बाहर हो रहा था, नाच गाना चल रहा था, लोग आपस में हंसी मजाक कर रहे थे। मैंने अपनी जेठानी से कहा, दुल्हन दूसरे शहर से आई है, बहुत थक गई होगी। मुझे लगता है दूल्हे के कमरे में नहीं भेजना चाहिए। मेरी जेठानी ने कहा, तुम्हें क्या हो गया है? उनकी अभी अभी शादी हुई है और तुम हो कि रात खराब करना चाहती। अभी नया खूने कॉफ़ी शॉफ़ी पिला दो, फ्रेश हो जाएंगे, और फिर सुबह रिसेप्शन भी तो है। मैं बोली, वो थक जाएगी बेचारी। मेरी जेठानी ने कहा कि आजकल कोई भी इतना नहीं थकता। लड़कियों को तो वैसे भी अपनी शादी का बहुत शौक होता है। उसे अपनी बेटी के कमरे में भेज दो। अब रात के 12 बज गए हैं। सुबह उठकर तैयार भी तो होना है। मुझे नहीं पता कि तुम इतना टाइम क्यों लगा रही हो। सभी रस्में हो चुकी है। हर कोई नाच गाकर थक गया है। बेचारी दुल्हन भी कमरे में जाना चाहती है। मेरी जेठानी तो वैसे भी बात की खाल निकालने में माहिर थी, सबसे बड़ी थी, इसलिए सोचा इनसे सलाह मशवरा कर लूं। लेकिन उन्होंने मुझे ही अपनी बातें बता दी और फिर उसने खुद ही कहा कि अब दुल्हन कमरे में जाएगी। दुल्हन को कमरे में ले जाया गया। बाकी सबको कमरे से निकाल कर मैं थोड़ी देर दुल्हन के पास ही बैठ गई। मैंने कहा, बेटा, तुम अपने परिवार में सबसे बड़ी हो। तुम बहुत ही धैर्यवान लड़की हो, इसलिए मैं तुम्हें पसंद करके आई थी। देखो बेटा, जब शादी होती है तो कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हमें पसंद नहीं आती, लेकिन मेरी बच्ची, तुम थोड़ा सब्र करना। उसने कहा कि मुझे समझ नहीं आ रहा है कि आप क्या कह रही हो। मैंने कहा कि अगर मेरा बेटा कुछ उल्टी सीधी बातें करता है तो उसके बातों पर ध्यान मत देना। कमरे की बातें कमरे में ही रखना। सुबह मुझे बता देना। मैं तुम्हारी प्रॉब्लम को सुलझाने की कोशिश करूंगी। मेरी बात सुनकर वो थोड़ा घबरा गई थी कि मैं किस विषय पर बात कर रही हूँ। बस थोड़ा घबराई हुई सी बोली। फिर उसने कहा, ठीक है, मैं पूरी कोशिश करूंगी। अब इस घर की इज्जत भी तुम्हारी इज्जत है। मैं दुल्हन का हाथ थपथपाकर बाहर आ गई। सब अपने अप, सब अपने अपने बिस्तर पर सोने चले गए थे। घर में बहुत सन्नाटा था, क्योंकि सब थक चुके थे, इसलिए सब सो गए थे। रात वैसे शांत होती है। फिर बाद में मैं सोने चली गई, लेकिन मेरी आंखों में नींद ही नहीं आ रही थी और मेरी आंखें बार बार घड़ी की ओर ही देख रही थी। काश सुबह जल्दी हो जाती तो मेरी सारी चिंताएं खत्म हो जाती। लेकिन जैसे ही 2:30 बजे मैंने एक जोरदार चीख सुनी और उसके बाद ही मुझे पता चल गया कि अब क्या होने वाला है। उसके बाद बार बार चीखें शुरू हो गई। लड़की के चीखने की आवाज़ थी, और वह लड़की कौन हो सकती है मैं अच्छी तरह से जानती थी। सभी मेहमान भी धीरे धीरे उठने लगे थे। अचानक मेरे बेटे के कमरे का दरवाज़ा खुला और मेरी बहू पागलों की तरह चीखते हुए बाहर भागी। उसे तो पता ही नहीं चला कि उसके पास तो दुपट्टा भी नहीं है। अस्त व्यस्त कपड़ों में बाहर भागती हुई आई थी। वह घर से बाहर भाग जाना चाहती थी, जब कुछ औरतों ने उसका हाथ पकड़ लिया और कहा, बेटा क्या हो गया, अपने आप को संभालो। सब उसको संभालने लगे, लेकिन वह बेहोश हो गई थी। जब कोई भी बेहोश होता है तो उस पर पानी की छींटे मारने पर होश में आ जाते हैं, लेकिन मेरी बहू तो पानी की छींटे मारने पर भी होश में नहीं आ रही थी। उसका पूरा शरीर ठंडा पड़ गया था। मैं उसे अस्पताल ले जाना नहीं चाहती थी, क्योंकि तमाशा बन जाता, लेकिन और कोई चारा भी नहीं था। बेचारी बच्ची किसी भी तरह होश में नहीं आ रही थी। उसके माँ बाप को भी बुला लिया और उन्हें भी एक दूसरे के कानों में बातें करनी शुरू कर दी थी।
पता नहीं हमारी बेटी को क्या हो गया है, पता नहीं उसके साथ क्या सुलूक किया गया है। वह सब लोग मुझे अजीब सी नज़रों से देख रहे थे। हर तरफ सवाल ही सवाल था और मैं बेचारी अकेले परेशान सी हॉस्पिटल में घूम रही थी। मैंने सोचा घर जाकर बेटे से पूछूंगी कि उसने क्या किया है, पर वह कमरे में ही नहीं था। उसका फ़ोन भी बंद था। कमरे की हालत भी एकदम नॉर्मल था। कोई भी ऐसी हरकतें नहीं लग रही थी कि जैसे कोई चीज़ टूटी हो या फिर उसने अपनी बीवी पर हाथ उठाया हो। लोगों के सवालों से बचने के लिए शायद मेरा बेटा अरविंद कहीं चला गया था। फिलहाल तो मुझे बहू की फिक्र थी, तो मैं अस्पताल वापस चली गई। 2-3 घंटे में अस्पताल वालों ने मेरी बहू को छुट्टी दे दी। मेरी बहू हमारे घर नहीं आना चाहती थी। वह बहुत ज़्यादा घबराई हुई थी, लेकिन उसकी माँ ने समझाया कि तुम्हारे ससुराल ही चलते हैं, नहीं तो लोगों को मैं क्या जवाब दूंगी, लोग तरह तरह की बातें बनाएंगे। मैंने अपने बहू को समझाया कि बेटा, सुबह मुंह दिखाई की रस्म पूरी हो जाए फिर घर चले जाना, मैं नहीं रोकूंगी। मेरी बात सुनकर मेरी बहू गुस्से में आ गई और बोली, भाड़ में गई आपकी रस्म, मैं आपके घर में एक पल के लिए भी नहीं रुकूंगी। मैं अपने घर जाऊंगी और मुझे अपने घर जाने से ना कोई समाज रोक सकता है और ना ही कोई कानून। मैं पढ़ी लिखी लड़की हूँ और मुझे अपनी ज़िंदगी अपनी तरीके से जीने का हक है। मुझे आपके बेटे के साथ नहीं रहना। मेरी बहू ने अपना फैसला सुना दिया था। मैं चुपचाप मेरी आंखों में आंसू लिए उसे देखती रही। यह तो पहले भी हो चुका था, जब अरविंद की पहली शादी हुई थी। मेरी पहली बहू के साथ भी वही हुआ था। वह मेरी पसंदीदा लड़की थी। वह मेरे बेटे की दोस्त थी और वह उसे बहुत पसंद करती थी। बहुत खुशी के साथ लेकर आई थी। इन लोगों ने हमारा बहुत सहयोग किया था। एक अमीर पिता की बेटी थी, बहुत अच्छी लड़की थी। मुझे उससे बात करना अच्छा लगता था। कुछ दिनों में मैंने महसूस किया था कि जैसे वह अरविंद को पसंद करने लगी है और शायद इसलिए उसका रिश्ता हमारे घर भेजा गया था। लेकिन शादी के बाद उसके साथ भी ऐसा ही हुआ था। शादी की रात को वो भी चिल्लाते हुए कमरे से बाहर भागी थी और उसके बाद मेरे बेटे की शक्ल देखने से भी मना कर दिया था। सबने उसे बहुत समझाया कि बेटा, अभी ज़िंदगी के बारे में तो सोचो। उसने कहा, मेरी ज़िंदगी तो बर्बाद हो गई है। और अभी तो लड़की को भी समझाया जा रहा था, लेकिन वह भी कह रही थी, अगर मैंने नहीं रहना तो मैं नहीं रहूँगी आपकी बेटी के साथ। और मेरा बेटा भी कोई जवाब नहीं दे रहा था, पता नहीं कहाँ चला गया था। लड़की के बाप कह रहा था कि उस लड़की को बुलाओ, मैं उससे पूछूंगा कि उसने मेरी बेटी के साथ ऐसा क्या किया है। सभी घर आ चुके थे। सब उस पर सवालों का बौछार कर रहे थे। अरविंद कुछ भी नहीं बोल रहा था। लड़की के माँ बाप भी अरविंद को भला बुरा और लड़की के माँ बाप भी अरविंद को भला बुरा और धमकाकर चले गए। अरविंद के पापा इस दुनिया से जा चुके थे। सारी बेइज्जती मुझे अकेले ही सहनी पड़ी। घर में जमा लोगों ने भी हमें अच्छी अच्छी बातें सुना डाली थी। लड़की की माँ तो काबू में ही नहीं आ रही थी। वो मुझे बहुत ही भला बुरा कह रही थी, लेकिन उसमें उस बेचारी की क्या गलती थी। आखिरकार उसके बेटे की ज़िंदगी तबाह हो गई थी। आज मैं अपने आप को बहुत अकेला महसूस कर रही थी। लोग आपस में कानाफूसी कर रहे थे। अरविंद को लेकर तरह तरह की कहानियां बनाई जा रही थी। कोई कह रहा था वो दिमागी मरीज है, तो कोई कह रहा था वो पागल है। पता नहीं उसने नई दुल्हन के साथ ऐसा क्या किया कि वह इतना ज़्यादा डर गई। जितनी मुंह उतनी बातें थी, लेकिन मेरे पास इन सब का कोई जवाब नहीं था। जब लोगों को असल वजह पता ना हो तो वह खुद ही कहानियां बना लेते हैं, और खुद की बनाई हुई उल्टी सीधी कहानियां तो सच से भी कहीं ज़्यादा खतरनाक होती है। लेकिन समस्या तो ये था कि सच तो मुझे भी नहीं पता था कि क्या था कि रात को ही मेरी बहुएं मेरे बेटे के कमरे से चीखती हुई भागती थी। उस लड़की ने भी तो मुझे कुछ नहीं बताया था। मैंने खुद ही अपने मन में सोचा कि हो सकता है कि उसने अपने माँ बाप को कुछ बताया हो। सच जानने के लिए मैंने उसके घर पर फ़ोन कर दिया। भले ही वह हमसे रिश्ता ख़त्म करके गए थे, लेकिन इंसानियत के नाते ही मैंने उसका हालचाल लेने के लिए फ़ोन किया। फ़ोन लड़की की माँ ने उठाया था। मैंने पूछा, अब कैसी तबीयत है आपकी बेटी की? मेरी आवाज़ सुनते ही वह भड़क गई। बोली, मेरी बेटी अभी तक ठीक नहीं हुई है, और ख़बरदार जो आगे से आपने फ़ोन किया। यह सब सुनकर मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। मेरी पहली बहू के साथ भी ऐसा ही हुआ था। मेरी बेटी ने बताया था कि वह कम से कम 6-7 महीने तक बीमार थी। क्या प्रॉब्लम थी मेरे बेटे को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि मेरे बेटे में क्या कमी थी कि उसकी पत्नियां सुहाग रात के दिन ही डर कर भाग जाती थी। बताता भी नहीं था। अरविंद बहुत ही सीधा और कम बोलने वाला लड़का था, लेकिन उसके अंदर कोई भी हरकत ऐसी नहीं थी जो अब नॉर्मल हो। अरविंद मेरी पहली संतान थी। हम लोगों ने उसे बहुत ही लाड प्यार से पाला था, लेकिन हमारे लाड प्यार से भी वह बिगड़ा नहीं था। हाँ, उसे अपनी सुंदरता पर घमंड जरूर था।
वह कहता था सब मेरी खूबसूरती और स्मार्टनेस के आगे पानी भरते हैं। उसको पहनने ओढ़ने का बहुत शौक था, ब्रांडेड कपड़े पहनता था, पढ़ाई में भी अच्छा था, नौकरी भी टाइम से कर ली थी। अपनी बहन के लिए भी एक जिम्मेदार भाई था। अपनी बहन श्रुति को कॉलेज लेकर जाता और वापस से लेकर घर आता। खर्च के लिए पैसे भी देता, कभी ऊंची आवाज़ में बात नहीं करता। उसके दोस्त भी कोई ऐसे नहीं थे जो मैं कहता गलत संगत में पड़ गया था। उसका एक सबसे अच्छा दोस्त था जो बाहर विदेश में रहता था। कभी कभी उससे फ़ोन पर बात भी होती थी। मुझसे भी अपने दोस्त की बात करवाता था। कभी कभी कहता, मम्मी श्रुति की शादी इससे करवा देते हैं क्योंकि यह बहुत ही अच्छा लड़का है। कुल मिलाकर सब कुछ नॉर्मल ही था, लेकिन यह जो 2 बार हुआ यह बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था। पता नहीं मेरे बेटे में क्या कमी थी, ऐसा क्या करता था अपनी पत्नियों के साथ कि वह भाग जाती थी। ऐसे ही धीरे धीरे आगे दिन बीतता गया। अरविंद भी थोड़ा नॉर्मल हो चुका था। अब घर में थोड़ी बहुत बातें भी करने लगा था। इस बार मैंने सोचा कि इसकी तीसरी शादी कराऊं और ऐसी लड़की से कराऊं जो मुझे बताए कि सुहाग रात के कमरे में अरविंद ऐसा क्या करता है कि दुल्हन भाग जाती है। और वो यह भी चाहती थी कि ये जो बहू आए वो मेरे घर में ही रहे, यहाँ से भाग कर ना जाए। मैं किसी की ज़िंदगी बर्बाद करना नहीं चाहती थी, क्योंकि मैं भी एक बेटी की माँ थी और वह अच्छी तरह से जानती थी एक लड़की के लिए तलाक का धब्बा कितनी बड़ी बदनामी होती है। बहुत सोच विचार के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंची कि मैं अरविंद की शादी कोई शादीशुदा औरत से करवाऊंगी जिसकी पहले से शादी हो चुकी हो, या फिर वो तलाकशुदा हो, या फिर विधवा हो। और जल्दी ही मुझे ऐसी लड़की मिल भी गई। लड़की वालों को भी शादी की जल्दी थी, इसलिए उन्होंने भी ज़्यादा छानबीन नहीं की। लड़की कम उम्र की थी, लेकिन बहुत ज़्यादा सुंदर नहीं थी। वह बस ठीक ठाक थी, दुबली पतली और सामान से नाक नक्शे की लड़की थी। मैंने लड़की वालों को बताया कि मेरे बेटे की एक शादी हो चुकी है और मेरे बेटे की पत्नी कुछ समय ही रही, फिर वह छोड़कर चली गई थी। थोड़ा बहुत झूठ बोलना पड़ा, क्योंकि सच बताने की स्थिति में मैं बिल्कुल नहीं थी। लड़की वाले शादी के लिए राजी हो गए थे। मैंने अरविंद को लड़की की फ़ोटो दिखाई तो उसने शादी से साफ इनकार कर दिया। बोला, मुझे नहीं करनी शादी, इतनी आम से शक्ल सूरत की लड़की है, मुझे शादी बिल्कुल नहीं करनी। उसकी बात सुनकर मैंने उसे डांटते हुए कहा था, चुप हो जा, जिस तरह की तेरी हरकतें हैं ना, उसके चलते तो तेरी शादी होनी ही नहीं चाहिए थी। लेकिन मैं सोचती हूँ कब तक मैं यहाँ बैठी रहूँगी और तेरा ध्यान रखूँगी। मेरे जाने के बाद कोई तो ऐसा हो जिसके साथ तू अपनी ज़िंदगी गुजार सके। बोलते बोलते मेरी आंखों में आंसू आ गए। मेरी आंखों में आंसू देखकर अरविंद चुप हो गया, शादी के लिए रजामंदी दे दी और उठकर कमरे में चला गया। कहीं ना कहीं अरविंद के दिल में भी चोर जरूर था, क्योंकि वह मुझसे नज़रें चुरा रहा था। लेकिन इस बार मैंने भी तय कर लिया था कि मैं सच जानकर ही रहूंगी। मैंने पहले ही सोच लिया था कि इस बार मैं लड़की को अपने भरोसे पर ले लूंगी, लेकिन उसे यह नहीं बताऊंगी कि पहले उसकी पत्नियां डरकर भाग गई थी। उसे प्यार से समझा दूंगी, उसे भरोसा दिलाकर कहूंगी कि कुछ अगर ऐसी बात है तो मुझे बताए, मैं उसकी समस्या का समाधान करूंगी। पर इस बार शादी का प्लान बहुत ही सादगी से करने का था और फिर मैंने बहुत ही सादगी से अरविंद की शादी कर दी। लड़की का नाम रश्मि था, बहुत ही प्यारी बच्ची थी। मेरी बेटी ने मना भी किया था कि मम्मी रहने दे, भाई को भाई के हाल पर ही छोड़ दो। लेकिन मैंने उसे समझाया था कि बेटा, हो सकता है तेरे भाई के साथ कुछ मसला हो जिसे समझना हमारा फ़र्ज है। फिर शादी निपट गई। इस बार मैंने ज़्यादा मेहमानों को बुलाया नहीं था। घर में कुछ ही मेहमान थे जो कि मेरे रिश्तेदार नहीं बल्कि मेरे कुछ जानने वाले थे। फिर कुछ सहेलियां वगैरह थी और उनके परिवार वाले थे। रश्मि को मैं अरविंद के कमरे में ले गई। उसे बेड पर बिठाते हुए मैंने रश्मि का हाथ अपने हाथों में लिया और उसे हल्के से दबा दिया। रश्मि बेटा, तुमसे बहुत ही ज़रूरी बात करनी है, बहुत ही ध्यान से मेरी बात सुनो। रश्मि मुझे देखने लगी। ऐसे कौन सी जरूरी बात है जो अभी करनी है? मैंने कहा, बेटा अरविंद शादी के लिए राजी नहीं था, बहुत ही मुश्किल से मैंने उसे शादी के लिए तैयार किया है। हो सकता है मेरा बेटा कुछ अजीबोगरीब हरकतें करे, हो सकता है तुम्हें डराने की कोशिश करे जिससे कि तुम उसे छोड़कर भाग जाओ। लेकिन बेटा तुम डरना नहीं, जो भी हो मुझे सब कुछ बता देना। बस तुम्हें उसके डराने धमकाने में, उसकी बातों में आने की ज़रूरत नहीं है। रश्मि ने मेरी बातों को सुनकर हाँ में सर हिला दिया था। मैं थोड़ी संतोष हुई। रश्मि को आराम करने को बोलकर बाहर आ गई। मैं अपने कमरे में नहीं गई, बहरहाल मैं बाहर सोफे पर ही लेट गई। श्रुति को मैंने उसके कमरे में भेज दिया कि तुम जाओ, सो जाओ, बहुत रात हो चुकी है। श्रुति अपने कमरे में जा चुकी थी, लेकिन जाते जाते उसने कहा था कि मम्मी जी, आप जो भी कर रहे हैं गलत कर रहे हैं। आप भी हर समस्या का हल सिर्फ शादी ही समझती हैं।
आपको किसी की बेटी की ज़िंदगी बर्बाद नहीं करना चाहिए। श्रुति जा चुकी थी और मैं सोफे पर लेटी दिल ही दिल में अपने भगवान को याद कर रही थी और दुआ मांग रही थी कि हे भगवान, यह रात अच्छे से बीत जाए। बहुत ही खामोशी थी, ऐसा लग रहा था जैसे तूफान से आने की पहले की खामोशी थी हो। घड़ी की टिक टिक नहीं मेरे घड़ी की टिक टिक भी मेरे सर पर हथौड़े की तरह लग रही थी। अपने भगवान को मनाने में लगी हुई थी कि तभी वही हुआ जिसका मुझे डर था। रश्मि चीरते हुए रश्मि चीखते हुए बाहर आई थी और पागलों की तरह घर के बाहर भाग जाना चाहती थी। मैंने जैसे तैसे करके उसे बाहर गेट के अंदर लिया था। मैंने उसे जैसे तैसे समझाकर थोड़ा शांत किया था। वो कुछ बोलने की स्थिति में नहीं थी। जब थोड़ा शांत हुई तो वह बदहवासी में बोली कि आपको अपने बेटे की मेडिकल जांच करानी चाहिए थी। अगर आप ऐसा करा लेती तो आपको और मुझे यह दिन देखना नहीं पड़ता। रश्मि तो बहुत ही समझदार थी, उसके पास तो कोई दूसरा ऑप्शन भी नहीं था। वह तो हर हाल में इस शादी को निभाने की सोच रही थी, लेकिन रश्मि ने भी इस रिश्ते को नहीं निभाया और वो अरविंद को छोड़कर चली गई। दूसरे दिन रश्मि के घर से फ़ोन आया कि अपने बेटे से कहकर हमारी बेटी को तलाक दिलवा दो, नहीं तो हम यह काम अदालत से भी करवा सकते हैं। मैं सदमे की हालत में फ़ोन पकड़े बैठी रही, वहीं सोफे पर बैठ गई, यानी कि अरविंद को कोई मजबूरी में भी अपनाने के लिए तैयार नहीं था। पहले मैं जो लेकर आई थी वह अमीर घराने की और सुंदर पढ़ी लिखी थी, लेकिन रश्मि तो गरीब घराने की थी और ज़्यादा सुंदर भी नहीं थी। रश्मि को मैंने पहले ही सब कुछ समझा भी दिया था, तभी भी वह इतना ज़्यादा बदहवास हो गई थी। आखिर ऐसे क्या कमी थी मेरे बेटे में? हम तो जेवरात दुल्हन को देते थे, दुल्हन के घर वाले शादी के दूसरे ही दिन वापस कर देते थे। मैं तो दहेज भी नहीं लेती थी। फिर आखिर ऐसा क्या था कि ऐसे खूबसूरत पढ़े लिखे और अमीर लड़के को छोड़कर भी लड़कियां भाग जाती थी? मेरा दिमाग सोच सोच कर फटा जा रहा था। कैसे पता लगाऊं कि क्या बात है? कुछ कहने को तैयार नहीं थी। जब इस बारे में कुछ बात करने की कोशिश करती तो उठकर बाहर चला जाता, मुझे बात करने का मौका ही नहीं देता। लेकिन मैं हर वक्त अब अरविंद पर नज़र रखने लगी थी, उसकी एक एक हरकत पर ध्यान देती। शायद कुछ तो ऐसा सबूत मिले जिससे मैं पता लगा सकूं कि आखिर सच्चाई क्या है। उसे कभी ऐसा लगा ही नहीं कि उसमें कुछ एबनॉर्मल है। एकदम नॉर्मल लड़कों की तरह था, जैसे और लड़के होते हैं। मुझे कोई भी रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था। एक दिन तंग आकर मैंने अरविंद के दोस्त को फ़ोन लगाया। उसे विदेश में रहने वाले दोस्तों को मैंने पूछा, नितिन वो तुम्हें सब कुछ बताता है, तुम्हारे दोस्त अपने दिल की सारी बातें करता है तुमसे। मुझे अरविंद के बारे में सब कुछ बताओ, वो तुम्हें अपने जीवन के बारे में ज़रूर कुछ ना कुछ बताया होगा। लेकिन यह सुनकर तो मैं हैरान हो गई कि उसने अपने दोस्त को भी अपने बारे में कुछ भी नहीं बताया था। बस यही बात मुझे अजीब लगी, क्योंकि अपने दोस्त को भी यह भी नहीं बताया कि मेरी 3 शादियां हो चुकी है और मेरी तीनों पत्नियां मुझे छोड़कर भाग गई है। लेकिन उसने यह बात अपने दोस्त को नहीं बताई, जो कि उसका सबसे अच्छा दोस्त था। मुझे काफ़ी अजीब लग रहा था, लेकिन शायद उसने नहीं बताया हो क्योंकि वह शर्मिंदा होना नहीं चाहता होगा। शादी की रात ही पत्नी का भाग जाना, वो भी 3-3 पत्नियों का। धीरे धीरे 6 महीने गुजर गए। घर में सब कुछ नॉर्मल चल रहा है। उसे लेकर मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी। ऐसा क्या था जो सभी शादी की रात को ही भाग जाती थी? मैंने एक बार फिर से अरविंद की शादी के लिए सोचा और मैंने कसम खा लिया कि मैं इस बार सच्चाई जानकर ही रहूंगी। इस बार लड़की को सब कुछ बता दिया, कुछ भी नहीं छुपाया। और लड़की भी किसी ऐसे घर से लाई थी जिसे शादी की सख्त ज़रूरत थी, क्योंकि वो लोग बहुत ही गरीब थे और उसके घर में उसके 2 छोटे भाई थे। मैंने कहा तुम्हारे दोनों भाइयों की पढ़ने की जिम्मेदारी मेरे ऊपर है और शादी में भी कुछ खर्च नहीं करना पड़ेगा। लड़की को तो मैंने राजी कर लिया था, लड़की के माँ बाप भी राजी हो गए, लेकिन मैंने यह बात उसके माँ बाप को नहीं बताई थी, बस उस लड़की को बता दी थी। लड़की थोड़ी घबराई हुई थी, क्योंकि मैंने शादी से पहले ही सारी बातें लड़की को समझा दी थी। पहले तो वो बहुत ज़्यादा डर गई, फिर उसने कहा चाहे कुछ भी हो मैं शादी के लिए तैयार हूँ। अगर मेरे इस त्याग से मेरे भाइयों की ज़िंदगी बनती है तो इसमें बुराई क्या है? जो कुछ भी होगा उसे सहन करूँगी। और वैसे भी सारे समझौते औरतों को ही करनी पड़ती है। लेकिन लड़की जिसका नाम सुमन था, भले ही गरीब घर की थी, लेकिन बहुत ही संस्कारी और समझदार लगी। दिल ही दिल में खुश हुई कि अगर सुमन मेरी बहू बनती और मेरे घर में टिकी रहती है तो यह मेरे लिए बहुत ही सौभाग्य की बात होगी। संस्कारी होने के साथ साथ बहुत ही खूबसूरत थी। शादी मंदिर में हुई थी, सब कुछ ठीक था और हैरानी इस बात की थी कि रात भी गुजर चुकी थी और सुबह हो चुकी थी। सुबह होते ही मैंने कमरे का दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। मैं बहुत परेशान थी, कोई दरवाज़ा नहीं खोल रहा था। थोड़ी देर बाद कमरे की दूसरी चाबी लेकर आई और मैंने खुद ही दरवाज़ा खोला।
कमरे के अंदर का दृश्य देखकर मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई, क्योंकि मेरी बहू बेहोश पड़ी थी और अरविंद भी कमरे में कहीं नजर नहीं आ रहा था। शायद बाथरूम में था। मैंने जल्दी से डॉक्टर को बुलाया। डॉक्टर ने कहा कि वह डर की वजह से बेहोश हो गई है। उसके शरीर पर किसी भी तरह की कोई चोट के निशान नहीं है। ऐसा लगता था कि जैसे वह भी परेशान है इन सब हालतों से। चेकअप करने के बाद चेकअप करने के बाद कुछ दवाइयाँ देकर डॉक्टर साहब चले गए थे। डॉक्टर ने कहा था कि सुमन को जल्दी ही होश आ जाएगा, और वो भी तैयार होकर अपने ऑफिस के लिए निकल गया। बस मैं उसके पास ही बैठी रही। थोड़ी देर में सुमन ने आंखें खोल दी थी। होश में आते ही वह बाहर की तरफ भागी थी, यह कहते हुए कि मुझे यहाँ नहीं रहना, मुझे अपने घर जाना है, अपनी मम्मी पापा के पास जाना है। मैंने सुमन का हाथ पकड़ लिया। सुमन, तुम ऐसा नहीं कर सकती। मैंने तो तुम्हें सारी सच्चाई बता दी थी और तुम मान भी गई थी, फिर तुम ऐसा क्यों कर रही हो? लेकिन वो मेरी कुछ भी सुनने को तैयार नहीं थी। आंटी, मुझे माफ़ कर दो, मैं मजबूर हूँ, मैं यहाँ नहीं रह सकती। आप बेफिक्र रहे, मैं अपने मम्मी पापा को कुछ भी नहीं बताऊंगी, सब कुछ हैंडल कर लूँगी। बस आप मुझे इस घर में रहने को ना कहे। लेकिन सुमन, मुझे बताओ तो सही, आखिर ऐसा क्या हुआ था? मैं सच जानना चाहती हूँ। सुमन, तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम मेरे अरविंद की सच्चाई मुझे ज़रूर बताओगी। आंटी, अरविंद के बारे में मैं कुछ नहीं बता सकती। अगर मैंने अरविंद के बारे में कुछ भी बोला तो वह मुझे जान से मार देगा। मुझे अपनी जान की परवाह नहीं है, लेकिन वो मेरे भाइयों को भी नहीं छोड़ेगा। प्लीज मुझे जाने दे। उसकी आंखों में विनती के ऐसे करुण भाव थे कि मैं उसे रोक ना सकी। सुमन चली गई थी। मैं इंतजार कर रही थी कि कुछ ही देर में उसके माँ बाप का फोन आने वाला है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। शायद सुमन अपने माता पिता को कुछ भी नहीं बताई थी। अरविंद की 3 पत्नियों ने दूसरे दिन ही तलाक की मांग कर दी थी, लेकिन उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया था। इसका मतलब था सुमन अभी भी मेरी बेटी की पत्नी है। मैंने सोचा कि मैं अरविंद का चेकअप करवा कर ही रहूंगी। अपने होशो हवास में तो अरविंद ऐसा कभी भी नहीं करने देता। इसलिए एक दिन मैंने अरविंद के खाने में नींद की दवाई मिला दी। मैंने डॉक्टर को फ़ोन कर दिया। डॉक्टर ने अरविंद के कुछ सैंपल लिए और यह बोलकर कि जैसे ही रिपोर्ट आती है मैं आपको बताता हूँ। डॉक्टर चला गया और मैं बेसब्री से अरविंद की रिपोर्ट का इंतजार करने लगी। कुछ दिनों के बाद डॉक्टर का फ़ोन आया और उसने कहा कि अरविंद एकदम नॉर्मल है, उसके सारे रिपोर्ट नॉर्मल आई है। यह सुनकर तो मेरे आश्चर्य की कोई सीमा ही नहीं थी। अगर अरविंद नॉर्मल है तो शादी की पहले रात ही उसकी पत्नियां क्यों भाग जाती है? मैं सोच सोचकर मेरा दिमाग फटने लगा। कुछ सोचकर मैं सुमन के पास गई। सुमन के माता पिता ने मेरी बहुत इज्जत की। शायद उन्हें सच्चाई का पता नहीं था। उन्हें लगता था कि मैं उनकी बेटी सुमन को घर ले जाने आई थी। सुमन मुझे देखकर डर गई थी और हम लोगों के साथ ज़्यादा नहीं बैठी और अंदर कमरे में चली गई। आंटी जी, मैंने आपको पहले भी कहा था कि मैं आपके घर में नहीं रह सकती, फिर आप मुझे लेने क्यों आई हैं? मैंने सुमन को बहुत ही प्यार से अपने पास बिठाया और उसके सामने हाथ जोड़ते हुए बोली, मेरी उम्मीद का आखिरी किरण हो। अब तुम ही हो जो मुझे बता सकती हो कि मेरी बेटे में क्या कमी है। यह मजबूर माँ तुमसे हाथ जोड़कर विनती करती है, प्लीज़ मना मत करना। मेरी आंखों में आंसू और मेरे जुड़े हुए हाथ देखकर सुमन ने अब मेरे हाथों को पकड़ी और बोली, आंटी जी, मैं भी मजबूर हूँ, प्लीज़ आप मेरे सामने हाथ मत जोड़ो। जब किसी तरह सच्चाई बताने के लिए राजी नहीं हुई तो फिर मैंने सुमन से कहा, ठीक है, तुम अपने मुंह से कुछ मत बताओ, मैं खुद अपनी आंखों से देख लूँगी। मेरी मदद तो कर ही सकती हो ना। तुम आज रात के लिए मेरे बेटे के कमरे में फिर से रुक जाओ, मैं सारी सच्चाई अपनी आंखों से देख लूँगी, लेकिन मैं तुम्हारे साथ में कुछ नहीं होने दूँगी। वह मान गई थी। मैं सुमन को अपने घर ले आई। सुमन के माता पिता ने भी बहुत ही खुशी से अपनी बेटी को विदा किया था। एक बार फिर से सुमन को दुल्हन बनाकर मैं अरविंद के कमरे में बिठा दिया और घर आ गई और अरविंद से कहा कि सुमन घर आ गई है और तुम भी ऑफिस से जल्दी आ जाना। आज मैं घर पर नहीं मिलूंगी, तुम्हारी मौसी की तबीयत खराब है, वहाँ जा रही हूँ और रात भर वहीं रहूंगी। मेरी बात सुनकर अरविंद ने सिर्फ हूँ में जवाब दिया था और फ़ोन काट दिया था। मैं अरविंद के कमरे में ही छुपकर बैठ गई। आज सब कुछ अपनी आंखों से देख लेना चाहती थी। दरवाज़ा खुला था और सुमन अंदर कमरे में अकेले बैठी है। कुछ ही देर में दरवाज़ा खुला और अरविंद उसमें दाखिल हुआ और एक नज़र उसने सुमन पर डाली और बिना कुछ कहे बाथरूम में घुस गया था। सुमन डरी सहमी बैठी हुई थी कि जैसे अभी उठकर भाग जाएगी। मैं भी सांस रोके आने वाले सिचुएशन के लिए खुद को तैयार कर रही थी कि तभी अचानक बाथरूम से किसी औरत की चीखने की आवाज़ आने लगी थी। आवाज़ सुनते ही सुमन बेड से उतरकर नीचे खड़ी हो गई थी और डर से थर थर काँप रही थी। मैं भी हक्का बक्का खड़ी थी कि अंदर तो अरविंद गया था, फिर ये ज़ोर ज़ोर से औरत की चीखने की आवाज़ कहाँ से आ रही है। कि तभी अरविंद बाहर निकला और अरविंद को देखते ही मैं बेहोश होते होते बची। वह बहुत ही बेहुदा सा, या यूँ कहिए कि बहुत ही डरावना सा मेकअप कर रखा था। आंखों में जैसे खून उतरा हुआ था।
आवाज़ भी लड़की की तरह ही निकाल रहा था और सुमन से कहने लगा, तुमसे मना किया था ना कि मेरी ज़िंदगी में दोबारा मत आना। तुमने मेरी बात नहीं मानी। अब तुम अपनी मौत की जिम्मेदार खुद होगी। बहुत ही भयानक हंसी हंसता हुआ अरविंद सुमन की तरफ बढ़ा था। सुमन जल्दी से भागकर मेरे पास आ गई थी और मैं भी बाहर आ गई थी और अरविंद को रोकने की कोशिश कर रही थी। अरविंद, क्या हो गया है तुम्हें? क्या कर रहे हो? उसने मुझे अनदेखा करते हुए जोर से धक्का दिया था। कौन अरविंद? प्रमीला नाम है मेरा। मौका देखकर सुमन कमरे से भाग गई थी। इससे पहले अरविंद फिर से मेरे पास आता, मैं भी कमरे से बाहर निकली और कमरे को बाहर से बंद कर दिया। अरविंद की भयानक हंसी मुझे बहुत देर तक सुनाई दे रही थी। मैंने सुमन को अपने सीने से लगा रखा। मैं खुद भी बहुत ज़्यादा शॉक और डरी हुई थी। आंटी जी, मुझे यहाँ नहीं रहना है। वो मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। उसने मुझसे कहा था, अगर मैंने किसी को कुछ भी बताया तो वह मुझे मार डालेगा। साथ में मेरे भाइयों को भी। मुझे और मेरे भाइयों को बचा लो आंटी जी। मैंने कहा, कुछ नहीं होगा, शांत हो जाओ, मैं सब कुछ संभाल लूँगी। मेरा दिमाग थोड़ा थोड़ा काम करना शुरू किया तो सबसे पहले ख्याल मेरे दिल में यही आया कि अरविंद पर किसी भूत का साया है। उसको मैंने अपने रूम में ही सुला लिया था। सुबह उठते ही सबसे पहले मैंने अपने फैमिली डॉक्टर को फ़ोन किया था। 8 बजे डॉक्टर हमारे घर पर था। मैं उन्हें हालत से अवगत कराया। साथ ही मैंने डॉक्टर से यह भी कहा कि मुझे लगता है कि अरविंद पर किसी भूत का साया है। मेरी बात सुनकर डॉक्टर ने कहा, मुझे नहीं लगता कि किसी भूत का साया है। मुझे तो लगता है उस पर पागलपन के दौरे पड़ते हैं। ऐसे में लोग किसी मूवी या किसी कहानी में डूब जाते हैं और उसी के कैरेक्टर में खुद को ढाल लेते हैं। लेकिन वो अपनों के प्यार से और कुछ दवाइयों के जरिए मरीज ठीक हो जाता है। थोड़ा टाइम लगता है, बिल्कुल पूरी तरह से ठीक हो जाता है। नई दुल्हन को देखकर अरविंद पर पागलपन के दौरे पड़ते हैं। ये दौरे अरविंद को क्यों पड़ते हैं, इसका सुराग उसके कमरे से ही मिलेगा। एक बार सुराग हाथ लग जाएगा तो उसका इलाज हम अच्छे से कर सकेंगे। डॉक्टर मुझे तसल्ली देकर चला गया था। सुमन जाग चुकी थी। वो रात से थोड़ा सामान्य लग रही थी। मैंने उसे नाश्ता कराया। नाश्ता करते हुए सुमन बोली, मुझे लगता है मुझे अपना घर चले जाना चाहिए। मैंने सुमन के सर पर प्यार से हाथ फेरा और बोली, सुमन बेटा, सबसे पहले तो तुम मुझे आंटी कहना बंद करो और मुझे मम्मी कहो। और दूसरी बात, अब ये ही तुम्हारा घर है। जितना सब कुछ अपनी आंखों से देखने के बाद आप यह कैसे कह सकती हैं? सुमन ने हैरानी से पूछा। मैंने कहा, अभी डॉक्टर से मेरी बात हुई है। अरविंद बिल्कुल ठीक हो जाएगा। थोड़े से प्यार और थोड़ी सी देखभाल की ज़रूरत है जो हम दोनों मिलकर उसे देंगे। मेरा यकीन करो, अरविंद बहुत ही अच्छा लड़का है। बहुत ही प्यार से रखेगा तुम्हें। मेरे बहुत देर तक समझाने पर और अपने माँ बाप के हालात को देखते हुए सुमन राजी हो गई थी। मैंने बहुत ही प्यार से सुमन से कहा, सुमन बेटा, अब तो एक बार मुझे मम्मी जी कहो। फिर सुमन ने मुस्कुराते हुए मम्मी जी कहा था, जिसे सुनकर मेरे दिल में ठंडक उतर गई थी। मुझे उम्मीद की किरण नजर आई थी कि मेरा बेटा ठीक हो जाएगा, उसका भी घर बस जाएगा। 10 बजे के करीब अरविंद के दरवाजे पे खटखट की आवाज़ आई थी और कांपते हाथों से मैंने दरवाज़ा खोला था। सुमन को मैंने अपने कमरे में भेज दिया था। अरविंद एकदम तरोताज़ा तैयार खड़ा था और मुझे देखते ही नाराज़गी से बोला, क्या मम्मी जी, मेरा दरवाज़ा बाहर से किसने बंद कर दिया? मुझे ऑफिस के लिए लेट हो रहा है। मैंने एकदम नॉर्मल ही बात की थी। बोली, पता नहीं बेटा कैसे बंद हो गया। चलो तुम नाश्ता कर लो। मैंने उस पर कुछ भी असर होने नहीं दिया। उसने नाश्ता किया और ऑफिस के लिए निकल गया। अरविंद के ऑफिस में जाते ही सबसे पहले अरविंद के कमरे में गई और उसकी तलाशी ली। मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। सामने ही बेड पर मुझे कुछ किताबें मिली। सुमन भी अब मेरे पास आ चुकी थी। सारी किताबों में एक ही उपन्यास था जिसमें कोई प्रमीला नाम की लड़की थी। शादी की रात ही उसके पति ने उसे कमरे से बाहर निकाल दिया था और अगले ही दिन दूसरी दुल्हन ले आया था। प्रमीला धीरे धीरे दिमागी मरीज बन गई थी। उसको नई दुल्हन को देखते ही उस पर दौरे पड़ने लगते थे। अब तो किसी शादी में दुल्हन को देखती तो उसे मारने के लिए भागती थी और प्रमीला के ससुराल वालों ने पागल घोषित कर दिया था और उसे मायके भेज दिया था। दुल्हन को देखकर प्रमीला का पागलपन कम नहीं हुआ था और प्रमीला के कैरेक्टर में ही खुद को ढाल लिया था। मैंने डॉक्टर को फ़ोन करके सारी बातें बताई। डॉक्टर ने कहा कि आप लोग चिंता मत करो, मैं कुछ दवाइयाँ दूंगा और जो उपन्यास अरविंद पढ़ता है वो सारी किताबें आप रूम से बाहर निकाल दें। धीरे धीरे प्यार से अरविंद को समझाना पड़ेगा, उसे प्रमीला के कैरेक्टर से निकालना पड़ेगा। धीरे धीरे डॉक्टर की दवाइयों से और सुमन और मेरी मेहनत से अरविंद ठीक होने लगा था। सुमन अरविंद के सामने सिंपल सी रहती थी, कोई भी बनाव श्रृंगार नहीं करती थी और उसमें बहुत बदलाव आने लगा था। उसकी आंखों में अब मैंने सुमन के लिए प्यार देखा था। सुमन कहीं भी जाती, अरविंद के नज़रें उसे ही ढूंढती। अरविंद का इलाज चलते आज 3 महीने हो चुके थे और सुमन ने जिस लगन से मेरा साथ दिया था उसकी मैं कायल हो गई थी।
बहुत ही अच्छे कर्म किए होंगे जो मुझे ऐसी बहू मिली। मेरे साथ मेरे कमरे में ही सोती थी, लेकिन आज मैंने सोच लिया था कि सब कुछ फाइनल हो जाना चाहिए। मुझे पूरा विश्वास है कि अब अरविंद बिल्कुल ठीक हो चुका है। मैंने सुमन से कहा, सुमन, आज तुम्हें आखिरी कदम और उठाना पड़ेगा। इसके बाद तुम्हारी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ होगी। सुमन ना समझे से मेरी तरफ देखने लगी। फिर मैंने उसे समझाया कि सुमन, तुम दुल्हन बनकर अरविंद के कमरे में बैठना होगा। मेरी बात सुनकर सुमन डर गई थी, लेकिन फिर जल्दी ही समझ गई। शायद उसे भी यकीन था कि अरविंद अब ठीक हो चुका है। सुमन, तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम दरवाज़ा खुला रखना, दरवाजे के बाहर ही मैं खड़ी रहूँगी जब तक कि तुम दोनों के बीच में सब कुछ ठीक नहीं हो जाता। जैसे ही तुम्हें कुछ गलत लगे तो फ़ौरन बाहर आ जाना। अरविंद के घर आने से पहले ही मैंने सुमन को दुल्हन की तरह सजाया। अरविंद के सेज को भी बहुत ही खूबसूरती से सजाया था। अरविंद का आने का टाइम हो गया था। मैंने सुमन को सजाकर बेड पर बिठा दिया और बाहर आ गई। थोड़ी देर में अरविंद भी आ चुका था। खाना खाते हुए अरविंद की निगाहें इधर उधर कुछ ढूंढ रही थी। मैं समझ गई थी किसे ढूंढ रहा है। फिर अरविंद खुद ही बोला, मम्मी, सुमन कहीं दिखाई नहीं दे रही है, क्या कहीं गई हुई है? मेरे बोलने से पहले श्रुति बोल पड़ी, भैया, अभी तो आपके ही। इससे पहले कि श्रुति अपनी बात पूरी करती, मैंने उसे चुप करा दिया। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, अरविंद, तुम पहले खाना खत्म करो, उसके बाद अपने कमरे में जाओ तो तुम्हें अपने सवाल का जवाब मिल जाएगा। खाना खाने के बाद अरविंद अपने कमरे में चला गया। मेरा दिल जोरों से धड़क रहा था। अब पता नहीं क्या होने वाला है। हे भगवान, सब कुछ ठीक हो जाए। मैं भी अरविंद के पीछे पीछे चली और बाहर गेट पर ही रुक गई। अरविंद के कमरे में कान लगाकर सुनने की कोशिश कर रही थी और अंदर सब कुछ ठीक तो है ही। मुझे काफ़ी देर हो गई थी, लेकिन अभी तक अंदर शांति थी। और फिर कुछ ही देर में मुझे सुमन और अरविंद की सरगोशियाँ सुनाई देने लगी, लेकिन प्यार में डूबी हुई सरगोशियाँ। मैंने मुस्कुरा दिया। मेरे अंदर तक सुकून उतर गया। मैंने मन ही मन भगवान को धन्यवाद दिया और अपने कमरे में आ गई और सुबह जल्दी उठकर किचन की तरफ भागी तो सुमन को किचन में पहले से ही मौजूद पाया। मुझे देखकर सुमन के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। सुमन की झुकी नज़र और शर्मीली मुस्कुराहट से ही मैं पहचान गई कि सब कुछ ठीक है। मैंने प्यार से सुमन के माथों को चूमते हुए कहा, सुमन बेटा, तुम इतनी सुबह किचन में क्या कर रही हो? सुमन थोड़ा शर्माते हुए बोली, मम्मी जी, इनको कॉफ़ी चाहिए थी, वही बना रही थी। सुमन को कॉफ़ी बनाता छोड़कर मैं बाहर हॉल में आ गई और सोफे पर बैठकर मैंने आंखें बंद कर ली। आज मेरे अरविंद की और सुमन के जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ थी। भगवान मेरे परिवार को किसी की नज़र ना लगे। तो दोस्तों, आपको हमारी कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना। ऐसी कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं दोस्तों अगली नई कहानी में।